कब्र में रोशनी बनकर उतरने वाली सूरत। जब सब छोड़कर चले जाते हैं और इंसान अकेला रह जाता है, उस अंधेरी कब्र में एक सूरत रोशनी बनकर उतरती है। हाँ, कब्र की पहली रात सबसे मुश्किल होती है, जहां ना कोई अपना, ना कोई आवाज, बस सन्नाटा। और वहीं कुछ लोगों की कब्र अचानक नूर से भर जाती है, क्योंकि वो दुनिया में एक सूरत को अक्सर पढ़ते थे, सूरह वाक़िया। हदीसों में इसकी फजीलत आती है कि यह सूरत रिज़्क़ का दरवाजा खोलती है और कब्र को रोशन करती है। कहा जाता है, जब इंसान को कब्र में लिटाया जाता है, अंधेरा उसे घेर लेता है, लेकिन अगर उसने दुनिया में इस सूरत से रिश्ता बनाया हो, तो वही सूरत इंसानी शक्ल में नूर बनकर उसके साथ खड़ी होती है। वो कहती है, मत डर, मैं दुनिया में तेरी जुबान पर थी, आज कब्र में तेरी मदद के लिए आई हूँ। और कब्र की तंगी उसके लिए बाग की तरह फैल जाती है। बस याद रखो, दुनिया की रोशनी एक दिन बुझ जाएगी, लेकिन कुरान की रोशनी कब्र में भी साथ चलेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कब्र भी रोशन हो, तो कमेंट में लिखो, अल्लाह हमें नूर वाली कब्र अता फरमा।